अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मोहम्मद यूसुफ हमीद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल यूसुफ असेल्स। ये फ्रेंड मेरा ब्रीडर है। ब्रीडर का शौक़ करें। ये साथ मुश्की मादी है। ये मुश्की चीनों में से है। बाप इसका चीना था और माँ इसकी मुश्की थी। इस वीडियो में आपको इस मुश्की मादी की माँ भी आपको दिखाता हूँ। वो सामने जो मुश्की मादी खड़ी है, ये बच्चों के साथ है। वो मादी, इस मादी की माँ है वो। फ्रेंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ये सामने कुछ चिक्स हैं। ये कुछ चार पाँच माह के चिक्स हैं। ये फ्रेंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन भी प्रेस करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें और मेरे चैनल का भी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।